तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल इट्स योर टेक। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गाइस, अगर आपके भी फोन में साउंड प्रॉब्लम आ रही है या आपके फोन में कोई साउंड नहीं आ रहा तो आप उस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आपके फोन में कोई साउंड नहीं आ रहा तो आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे चले जाना है। तो देखिए, सेटिंग्स पे जाने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाने के बाद आपको यहाँ पर 3 वॉल्यूम के ऑप्शन दिख जाएंगे। तो आपको यहाँ पे चेक कर लेना कि आपके ये तीनों ऑप्शंस यहाँ से बंद ना हो। तो अगर आपके ये ऑप्शन यहाँ से बंद हैं तो आपको इन ऑप्शंस को यहाँ से बढ़ा लेना है या फुल कर लेना है। तो देखिए, इन ऑप्शंस को बढ़ाने के बाद अब आपको यहाँ पर नीचे की तरफ एक साइलेंट मोड का ऑप्शन दिख रहा होगा। गाइस, अगर आपके फोन में ये ऑप्शन ऑन है तो आपको इसे यहाँ से बंद कर लेना है। और देखिए, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साइलेंस मीडिया इन साइलेंट मोड। अगर ये ऑप्शन भी आपका ऑन है तो आपको इसको भी यहाँ से ऑफ कर लेना है। और गाइस, आपको यहाँ पर एक डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इस पे आपको क्लिक कर लेना है। और आपको यहाँ से चेक कर लेना है कि ये ऑप्शन आपके फ़ोन में ऑन ना हो। अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में ऑन है तो आपको इसे यहाँ से बंद कर लेना है। तो अब देखिए, ये सब सेटिंग्स करने के बाद अब आपको फिर से अपने फ़ोन की सेटिंग्स पे चले जाना है। तो देखिए, सेटिंग्स पे जाने के बाद अब आपको यहाँ पर सर्च करना है क्लियर। तो अब आप जैसे ही यहाँ पर क्लियर सर्च करोगे तो अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा क्लियर स्पीकर। तो देखिए, अब आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर अलाउ पे क्लिक कर लेना है। गाइस, इस ऑप्शन से क्या होगा, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर में कोई प्रॉब्लम होगी तो वो यहाँ से ठीक हो जाएगी। तो अब आपको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर लेना है। तो स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद अब आपको अपने फ़ोन को हाथ में उठाना है और कुछ इस तरह से मूव कर लेना है। तो गाइस देखिए, आपको अपने फ़ोन को यहाँ पे 30 सेकंड तक रखना है और आपके फ़ोन में एक बीप साउंड आएगा। आपके फ़ोन का स्पीकर यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, ये सब सेटिंग्स करने के बाद अब आपको यहाँ पे लास्ट में क्या करना है, अब आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। तो जैसे ही आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करोगे तो आपके फ़ोन की साउंड प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी या ठीक हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।